अब बात है, क्या मस्त लगती है ना भाई पीछे से बाइक चलती है मेरी। अपनी बाइक तो अपनी है भाई। दिखाऊं कैसी लगती है भाई मेरी बाइक पीछे चलती। चेक करो भाई। क्या व्हील कवर तो सेक्सी लगती है इसमें। ये चेक करो भाई यहाँ से। क्या मस्त लग रही है एकदम। क्या बात।